रॉबिन्सन क्रूसो का नाम सुनते ही क्या ख्याल आता है? शायद एक जहाज का डूबना, एक सुनसान द्वीप और जिंदा बचने की एक रोमांचक कहानी, है ना? लेकिन ये कहानी सिर्फ इतनी ही नहीं है। ये असल में इंसान होने के मतलब पर एक बहुत ही गहरा दार्शनिक सफर है। तो चलिए इस सफर को एक बहुत ही गहरे सवाल से शुरू करते हैं। सोचिए, जब हमसे हमारा समाज, हमारा आराम, हमारा संसार सब कुछ छीन लिया जाए तो आखिर में हमारे पास बचता क्या है? तो क्रूसो की कहानी की जड़ तक चलते हैं। जानते हैं ये सब शुरू कहां से हुआ? एक विद्रोह से। देखिए, क्रूसो की कहानी एक बहुत बड़े चुनाव से शुरू होती है। एक तरफ थी सुरक्षा। उसके पिता ने उसे एक मध्यम मार्ग सुझाया था, जहां स्थिरता थी, शांति थी। लेकिन दूसरी तरफ थी आज़ादी, रोमांच, दौलत और उस अनजाने को जानने की चाहत। और क्रूसो ने क्या चुना? उसने जानबूझकर सुरक्षा को ठुकरा दिया। उसकी जो शुरुआती यात्राएं थी ना, वो एक पैटर्न दिखाती हैं। एक ऐसा पैटर्न जो शायद हम सब में कहीं ना कहीं है कि जब संकट आता है तो हम कस्में खाते हैं, वादे करते हैं, और जैसे ही सब ठीक होता है हम उन्हें भूल जाते हैं। और यही इंसानी फितरत आगे चलकर उसके अंदर होने वाले एक बहुत बड़े बदलाव की नींव रखती है। और फिर वो दिन आता है, जहाज डूब जाता है और क्रूसो खुद को एक वीरान द्वीप पर अकेला पाता है। अब ये द्वीप सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं था। ये एक तरह की, कह सकते हैं, दार्शनिक प्रयोगशाला बन गया, जहां एक नए स्व को, एक नए व्यक्तित्व को बिल्कुल शून्य से बनाना था। और यहीं पर क्रूसो इंडिविजुअलिज्म यानी व्यक्तिवाद का एक जीता जागता प्रतीक बन जाता है। ये वो फलसफा है जो कहता है कि एक अकेला इंसान समाज के बिना भी अपने लिए एक दुनिया बना सकता है, उसमें अर्थ और व्यवस्था ला सकता है। वो जिसे हम कहते हैं ना, सेल्फ मेड इंसान। क्रूसो उसका एक बेहतरीन उदाहरण बन जाता है। पर ये होता कैसे है? देखिए, वो अकेला इंसान क्या क्या बन जाता है। वो एक किसान बनता है, एक निर्माता, एक शासक और यहां तक कि एक विचारक भी। सोचिए, अकेले ही वो समाज के सारे जरूरी स्तंभों को फिर से खड़ा कर देता है। ये इस बात का सबूत है कि एक इंसान अपने आप में पूरी दुनिया बना सकता है। और यहीं पे हमें मशहूर दार्शनिक जॉन लॉक का फलसफा असल में काम करते हुए दिखता है। क्रूसो के लिए काम सिर्फ पेट भरने का जरिया नहीं था। नहीं, जब वो जमीन जोतता है, अपने रहने के लिए घर बनाता है, जानवरों को पालता है, तो वो असल में प्रकृति के साथ अपनी मेहनत को मिला रहा होता है। और इसी से वो अपनी पहचान और अपना स्वामित्व बना रहा होता है। लेकिन सिर्फ मेहनत करना ही काफी नहीं था, है ना? उसे एक अंदरूनी ताकत की भी जरूरत थी। और ये ताकत उसे मिली स्टोइक फलसफे से, यानी संयमवाद से। स्टोइसिज्म क्या सिखाता है? बहुत सीधी सी बात है कि उन चीजों पर ध्यान दो जिन्हें तुम कंट्रोल कर सकते हो, जैसे तुम्हारी अपनी प्रतिक्रिया, और जो चीजें तुम्हारे बस में नहीं हैं उन्हें बस स्वीकार कर लो। जैसे क्रूसो जहाज के डूबने को तो नहीं रोक सकता था, है ना? वो उसके कंट्रोल में नहीं था, लेकिन वो अपनी प्रतिक्रिया को, अपने रिस्पॉन्स को कंट्रोल कर सकता था, और उसने वही किया। उसने हालात के हिसाब से खुद को ढाला, उसने काम किया और वो जिंदा रहा। मतलब उसने हालात पर नहीं बल्कि अपने जवाब पर जीत हासिल की। लेकिन क्रूसो का यह सफर सिर्फ बाहरी दुनिया में जिंदा रहने की लड़ाई नहीं था। एक ऐसा मोड़ भी आता है जब ये लड़ाई अंदरूनी दुनिया में एक मतलब खोजने की तलाश बन जाती है। और हाँ, ये बदलाव कोई एक रात में नहीं आता। ये एक पूरी प्रक्रिया है। पहले एक गंभीर बीमारी उसे मौत के सामने लाकर खड़ा कर देती है और उसे अपनी पिछली गलतियां याद आती हैं। फिर वो बाइबल पढ़ना शुरू करता है और धीरे धीरे उसे ये एहसास होने लगता है कि शायद उसकी जिंदगी किसी बड़ी दैवीय योजना का हिस्सा है। और बस इसी एहसास के साथ उसका सब कुछ देखने का नजरिया ही बदल जाता है। जो द्वीप उसे पहले एक सजा लगता था, निराशा और अकेलेपन की जेल, वही द्वीप अब उसे आत्मिक विकास और मुक्ति की जगह लगने लगता है। देखिए, द्वीप वही था, बदला क्या? देखने का नजरिया। इसी बीच ना उसे एक बहुत गहरा एग्जिस्टेंशियल रियलाइजेशन होता है। वो जहाज के मलबे से सोना तो निकाल लाता है, पर उस वीरान द्वीप पर उस सोने का वो क्या करता? उसे समझ आता है कि जब बात जिंदा रहने की हो, जब बात मन की शांति की हो, तो ये सारा भौतिक धन, सोना चांदी, बिल्कुल बेमानी है, अर्थहीन। कई साल गुजर जाते हैं, बिल्कुल अकेले, और फिर द्वीप पर एक और इंसान आता है। और उसके आने के साथ ही समाज, शक्ति और इंसानी जुड़ाव को लेकर कई नए दार्शनिक सवाल भी खड़े हो जाते हैं। फ्राइडे का आना अपने साथ एक बड़ा सवाल लाता है। वो एक साथी है या एक प्रजा? उनका रिश्ता थोड़ा पेचीदा है,
ये उस दौर की औपनिवेशिक सोच को भी दिखाता है जहां ताकत का पड़ला बराबर नहीं था। लेकिन इस रिश्ते की जटिलता के बावजूद ये एक बहुत बड़ी सच्चाई को सामने लाता है कि इंसान स्वभाव से ही एक सामाजिक प्राणी है। उसे कनेक्शन चाहिए, उसे जुड़ाव चाहिए। फ्राइडे का साथ क्रूसो के सालों के गहरे अकेलेपन को तोड़ता है और उसे ये एहसास कराता है कि इंसान को इंसान की कितनी ज़रूरत है। तो पूरे 28 साल बाद जब क्रूसो वापस इंसानी दुनिया में लौटता है तो वो इंसान नहीं होता जो वहां गया था। वो एक बिल्कुल नया इंसान होता है जिसके पास जीने का एक नया फलसफा होता है। और उसका ये जो नया जीवन दर्शन था ना, वो 3 मजबूत स्तंभों पर टिका था। पहला, विनम्रता, ये समझना कि इस दुनिया में हमारी जगह क्या है। दूसरा, आस्था, यानी भौतिक चीज़ों से आगे बढ़कर जीवन में मतलब खोजना। और तीसरा, आंतरिक महारत, ये जानना कि असली खुशी, असली संतुष्टि बाहर नहीं, भीतर से आती है। और आखिरकार उसे उस सवाल का जवाब मिल जाता है जहां से ये पूरी कहानी शुरू हुई थी। उसे समझ आ जाता है कि असली बुद्धिमानी आज़ादी और जिम्मेदारी के बीच एक संतुलन बनाने में है। अब उसे आज़ादी की कीमत भी पता थी और जिम्मेदारी की भी। तो क्रूसो का ये सफ़र हमें एक आखिरी लेकिन बहुत गहरे सवाल के साथ छोड़ जाता है कि हर इंसान की अपनी ज़िंदगी में वो कौन सा द्वीप होता है, वो कौन सी चुनौती, वो कौन सा अकेलापन होता है जो उसके सच्चे स्व का, उसके सच्चे आत्म का निर्माण करता है।